आज हम किसी की फरमाइश पे ये वाले बना रहे हैं चिकन वाले समोसे। और ये लुक लाइक लड्डू की तरह भी लग रहे हैं, लेकिन ये बेसिक हैं समोसे। अच्छा, समोसे के डो को हम डो बनाने के लिए हमने ये ऑल पर्पज़ फ्लावर लिया है और उसके अंदर हमने ये वाला नमक डाला है और थोड़ा सा ऑयल डाल के तो हमने उसको नॉर्मल आटे की तरह पानी के साथ गूंद ली है। और ये इसकी फाइनली जो है वो लुक है। वो इस तरह का होना चाहिए कि वो ना ज़्यादा थिन हो और ना ज़्यादा वो थिक हो, यानी कि वो उसकी जो असल क्वालिटी है वो बहुत अच्छी हो। और इसके बाद फिर हमने ये वाला एक चिकन का मट जो है वो बनाया है। चिकन को हमने बॉयल किया है, उसके अंदर थोड़े से आलू डाले हैं, नमक, मिर्च, हल्दी, थोड़ा सा ऑयल 3-4 चम्मच डाल के हमने उसको काफ़ी भून लिया है। और अब ये उसके बाद में अगर आपको पसंद है तो उसमें आप ओनियन जो है स्प्रिंग है ग्रीन वाले ओनियन जो है वो उसमें डाल सकती है। ये एक्स्ट्रा मैंने इसलिए साथ वो एक मिर्च रखी है ताकि अगर किसी को ज़्यादा पसंद है तो फिर वो उसमें डाल, क्योंकि हमारे घर में बहुत ज़्यादा जो मिर्ची वो खाई जाती है। अच्छा, ये तो हमने बना के तैयार कर लिया। और इसके बाद अब हम ये देखें, अब हमने ये ऑयल इसको गर्म करने के लिए रखा है, लेकिन आपको इसकी थोड़ी सी शक्ल वो शायद लग रही है क्योंकि मैंने ऑलरेडी पहले 3-4 बना ली है। ये जैसे ही ऑयल गर्म होगा हम फिर वो समोसों के लिए पट्टियाँ बना लेंगे। अच्छा, वो समोसे के लिए आप ये वाला जो सांचा है ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, तो इसमें 3-4 तरह के वो होते हैं, एक इससे भी बड़ा है, एक इससे भी छोटा है, लेकिन ये एग्जैक्टली बहुत अच्छा है उस साइज़ में। तो आप इसके साथ भी बना सकते हैं। ठीक है, ये प्लास्टिक का बाज़ार से मिलता है, बड़ा अच्छा, वो इजी हो जाता है कि आपको ज़्यादा फिर वो स्ट्रगल नहीं करनी पड़ती, काटना नहीं पड़ता। वो भी ठीक है, दूसरे वाला भी अगर वो रोटी बना के खा रहे हैं, लेकिन ये फिर आम बंदे के लिए ये ज़्यादा सही है क्योंकि वो रोटी बना के इसके अंदर डाल के इसकी फिलिंग करके साथ उसको फोल्ड कर देते हैं तो वो बड़ी अच्छी सी उसकी लुक बन जाती है। अब देखें, अब हमने ये जो मेरे पास था हमने इसको थोड़ा सा डस्ट कर लिया है ताकि इसके अंदर थोड़ा सा वो मैदा का आप ऑयल भी लगा सकते हैं ताकि वो समोसा इसके साथ चिपके नहीं। अब मैंने वो थोड़ी सी ये 3-4 क्योंकि मैं अकेली हूँ तो इस वजह से फिर वो करके बना रही हूँ। अब मैंने ये रोटियाँ बेल ली हैं। अब देखें, इसके बाद अब हमने इसको ऐसे उठा के तो इस तरह इसके ऊपर रख देना है। ठीक है, अब मैंने इसके अंदर थोड़ी सी फिलिंग करती हूँ। ठीक है, तो आप इस तरह करके थोड़ी सी उसके अंदर फिलिंग करें। इसको ज़्यादा भरना नहीं है क्योंकि अगर वो आप इसको ज़्यादा भरेंगे तो फिर ये कि वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा तो फिर वो क्रिस्पी नहीं रहेगा। सही है। अब ये देखिए, ये इसके अंदर इतनी सी वो डाल लिया, तकरीबन 1 चम्मच है। तो अब आप इजीली इसको देखें इस तरह वो करें। 1 मिनट ठहरे आप, अगर आपका थोड़ा सा, क्योंकि अब मेरा एक ही हाथ है तो वो नहीं कर रहा। ओके, अब आप ऐसा करें, ये देखें उसको कितना अच्छे से आप इसको इस तरह वो आप दबा दें। ठीक है, जैसे ये जो फालतू होगा ना आप इसको हाथ से ये वाला उतार सकते हैं। अब ये देखें कि इसकी जो फाइनल लुक है वो इस तरह की है। ये देखें, वो बड़ा अच्छा इसका जो साइज़ है, ना ये बहुत बड़ा है और ना ये बहुत छोटा है। लेकिन जो लोग पहले एक्सपर्ट हैं, जो पहले कर सकते हैं, वो तो बेशक वो दूसरे तरीके से वो रोटी बेल के तो आप उसकी फीलिंग कर सकते हैं। लेकिन जो नए हैं, जिनको अभी नहीं पता, वो ये वाला चीज़ वो यूज़ करें तो उनके लिए ये वाली बहुत ज़्यादा सही है। इसमें 3-4 तरह का वो आ रहा है, साइज़ आ रहे हैं। तो आप इस तरह के बड़े इजीली है। और जब आप इसको फिलिंग करते हैं, वो छोटी सी रोटी बनाते हैं, तो पहले आप उसमें मैदे के अंदर थोड़ा सा इसको डस्ट कर लें, फिर उसके अंदर वो रोटी रखें और उसके अंदर वो स्टफिंग डालें जो आपकी चिकन की है या फिर आप आलू की कर रहे हैं, कुछ भी अगर आपको वो पसंद है, वेजिटेबल है तो आप वो आपको पसंद है तो आप वो कर लें। ठीक है, अब इसकी ये वाली लुक है। अब हम चलते हैं वो ऑयल की तरफ, देखते हैं कि अब वो ऑयल जो है गर्म है या नहीं। ये देखें, अभी उसके अंदर ये इसको तेल गरम करने का जो तरीका है वो ये भी है कि आप इसको इस तरह का इसके अंदर वो डाल के देख सकते हैं। ठीक है, ये ऑयल है। हाँ, अब इसका मतलब ये है कि क्योंकि वो फूल के ऊपर आ गई है तो इसका मतलब है कि अब ये रेडी है। तो बिस्मिल्लाह,
आप इस तरह करें, ये वाला ये देखें, अब ये वाला बन गया। अब इसको सिर्फ 1 या 2 सेकंड के लिए इसका ठहरे ताकि वो इसकी बाइंडिंग बन जाए। अब इसके बाद आपको उसको, ताकि आप जो आंच है वो बिल्कुल स्लो कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ी सी स्लो करें ताकि वो अच्छा सा बने और क्रिस्पी सा बन जाए। जैसे वो इतना सा हो जाए तो अब आप उसको पलट सकते हैं। अब आगे रमज़ान भी आ रहा है तो ये बहुत इजी है, एक ही दफ़ा आप बना लें और बना के इसको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। और फ्रीज़ करने का जो तरीका है वो बिल्कुल इसी तरह ही है, बस आपने उसको फ्राई नहीं करना। तो इंडिविजुअल जो है समोसे बना के तो आप उसको अलग से ट्रे में डाल के तो फ्रीज़र में रख सकते हैं तकरीबन 1 घंटे के लिए। जब 1 घंटा गुजर जाए तो आप उसको वो खोल के देख सकते हैं कि वो कितने हार्ड हुए हैं। जैसे वो हार्ड होंगे तो उसके बाद आप उसको ज़िप-लॉक में डाल सकते हैं, किसी कंटेनर में भी डाल सकते हैं। ये देखें, ये बहुत ही इजी है और ख़ासकर जो बच्चे हैं जिन्होंने अभी सीखना है उनके लिए तो ये है ही बहुत अच्छा है। ये देखें, जब आपने इसके अंदर समोसे डालने हैं तो ये ध्यान रखना है कि इसके वो जो ऑयल है वो ज़्यादा गर्म ना हो। अगर टू मच वो गर्म होगा तो फिर ये कि वो बर्न हो जाएंगे। ये देखें, इसको बार बार आपने मूव करते जाना है ताकि उसकी जो शक्ल है, उसकी जो लुक है वो अच्छी बने। क्योंकि वो अगर एक ही जगह पे पड़ा रहता है 2-4 मिनट के लिए तो फिर वो ज़्यादा काला सा बन जाता है। अब ये देखें इसकी कितनी अच्छी बनती है। तो ये क्रिस्पी भी तभी होते हैं जब उसको टाइम मिलता है और वो स्लो हीट पे ही होता है ना। देखें कितनी प्यारी इसकी लुक बन रही है, बहुत अच्छी है। ये हमें किसी ने बोला था तो इस वजह से अब हम ये वाला बना रहे हैं। तकरीबन इसकी फाइनल लुक आ गई है। अब हम इसको बाहर निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। हाँ, तकरीबन अब ये फाइनल हो चुका है। अच्छा, इसको फिर बेहतरीन तरीका इसका ये है कि जैसे ही इसको बाहर निकालें तो ये मैंने एक साइड छलनी रखी हुई है, आप इसके अंदर डाल दें ताकि वो इसका जो एक्सरसाइज होगा वो बाहर निकल जाएगा। इसी तरह अब हम दोबारा इसको कर रहे हैं। ये देखिए इसकी कितनी प्यारी और अच्छी सी है और बहुत जल्दी बनने वाला है और ये बिल्कुल दिखने में लगता है जैसे ये लड्डू है। ठीक है, अब ये देखिए इस तरह अब इसको उठा के, अभी क्योंकि ये बहुत गर्म है, बच्चों एक चीज़ का ध्यान रखना है कि बच्चों को इसके करीब नहीं आने देना। ये ऑयल है, ये देखें देखिए। आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं, मैं बार बार बता रही हूँ। अब इसको फ्रीज़ भी करते हैं। अब आगे इंशाल्लाह 5-6 दिन के बाद रमज़ान आने वाला है। ये देखें इसकी कितनी प्यारी इसकी लुक है और इजी भी है और बहुत जल्दी हो जाता है। वो वाला आपको चक्कर नहीं चलाना पड़ेगा कि जो छुरी के साथ काटा फिर उसकी फिलिंग की। ये बहुत अच्छा है। ये देखें कितनी, देखें बहुत अच्छी इसकी जो वो लुक है।
ओके जी, अल्लाह हाफिज़। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।